भारतीय रेलवे की आधुनिकीकरण करने और लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए भारतीय रेलवे को विश्व बैंक देगा कर्ज। रेलवे की लॉजिस्टिक प्रोजेक्ट के द्वारा भारत में माल ढुलाई और यात्रियों के ट्रैफिक का बड़ा हिस्सा सड़क मार्ग से रेल मार्ग की ओर शिफ्ट होगा। इससे रेलवे में निजी क्षेत्र को भी निवेश का अवसर मिलेगा और माल ढुलाई के लिए अलग से ट्रैक बनाने से यात्री और मालगाड़ियों दोनों को अपने रूट पर कम ट्रैफिक मिलेगा, जिससे इनकी रफ्तार तेज होगी।